Dear friends, welcome. Today we will start with the AS-16 borrowing cost. Dear friends, in common parlance, in common parlance, borrowing cost means means interest cost. In common parlance, borrowing cost means interest cost. Whatever we pay interest for the loan borrowed is the borrowing cost. Now, what have you understood about the interest cost in your earlier days of education? So, interest paid, you make an entry, interest account debit to cash oblique bank account, right? And the second entry you make is P&L account debit to interest account. If this case is true, my dear friends, if this is what we have understood and learned in our 11th and 12th, then my dear friend, I can say that our standard is over, borrowing cost standard is over. But however, it extends more than only these two entries. So the first entry will remain constant. This is right. ये जो आपने बचपन में पढ़ा था ये सही था. But जो ये P&L account debit to interest account ये जो entry है, this we are going to challenge in AS-16. So in AS-16 we are not going to assume that all the borrowing cost are transferred to P&L account. In fact, the whole standard is now going to tell you, once the interest cost is incurred, what do you do about that interest expense, whether you transfer it to profit and loss account or you have got some other treatment. So let me first bring it in front of you, AS-16 ke bare mein, ki inhone kya do treatment bataya hai borrowing cost ke bare mein ya interest cost. Inhone do treatment aise bataya hai ki ek, charge it to P&L account, charge it to P&L account. We have already seen this in our earlier days. और दूसरा treatment ऐसा है, capitalize along with asset. अगर मैं आपको यहाँ की entry कहूँ, तो यहाँ की entry क्या होगी? Profit and loss account debit to interest account. Do you all agree? मगर यहां पर वही एंट्री क्या होगी? इधर एंट्री होगी फिक्स्ड असेट अकाउंट डेबिट टू इंटरेस्ट अकाउंट. दैट इज टू से द इंटरेस्ट इज नॉट चार्ज टू P&L अकाउंट बट द इंटरेस्ट इज कैपिटलाइज्ड. व्हाट इज द वर्डिंग वी आर यूजिंग? कैपिटलाइज द इंटरेस्ट. सो व्हाट इज द एंट्री? फिक्स्ड असेट अकाउंट डेबिट टू इंटरेस्ट अकाउंट. हैव यू अंडरस्टूड दिस पार्ट? What are we going to study in this standard? Just first understand that objective. My objective in this standard is, you first understand what are the two treatment in AS-16. One is you charge it to profit and loss account, and the other treatment is you can add it into the cost of fixed asset. When I say I can add it into the cost of fixed asset, that means my historical cost of the asset will change, and in turn my depreciation on the fixed asset will also change. So there are only two treatments. If we understand when I should charge it to P&L account and when I should capitalize it, then possibly I have understood the standard. So let us discuss when I should capitalize the interest. When you cannot capitalize, then automatically we will charge it to what? P&L account. अगर मैं capitalize कर सकता हूँ तो capitalize कर दो. Standard पूरा इसके बारे में बात करेगा कि कब capitalize करना है. अगर मैं capitalize करने में नाकामयाब हुआ, मतलब मैंने standard की कुछ condition satisfy नहीं कर पाया मैं, तो फिर मेरे पास एक ही चारा बचता है, एक ही alternative बचता है, वो क्या? Charge it to P&L account. So standard says there are only two alternatives. So let's understand, when do you capitalize the interest? Before that, this is an year,
आई कंस्ट्रक्ट एन असेट ईयर, आई स्टार्ट अ कंस्ट्रक्शन ऑन एन असेट ईयर, कंस्ट्रक्ट एन असेट एंड इट इज गोइंग टू टेक अनदर 4 years टू कंस्ट्रक्ट इट. पॉसिबली आर असेट इज अ लॉन्ग टर्म असेट, ट्रंकी प्रोजेक्ट. फॉर एग्जाम्पल अ पावर प्लांट, वी आर कंस्ट्रक्टिंग अ पावर प्लांट एंड टू कंस्ट्रक्ट द होल पावर प्लांट वी आर गोइंग टू टेक हाउ मेनी ईयर्स, 1, 2, 3, 4 and 5 years इज वॉट वी आर गोइंग टू टेक. द कमर्शियल प्रोडक्शन इज गोइंग टू स्टार्ट आफ्टर दैट. ओके, सो माई डियर फ्रेंड द स्टैंडर्ड सेज वेन, ध्यान से देखिए, वेन एन असेट, एंड इस असेट को उन्होंने नाम क्या दिया, क्वालिफाइंग असेट. वेन एन क्वालिफाइंग असेट, वेन एन असेट दैट इज क्वालिफाइंग असेट टेक्स सब्सटेंशियल, वेन ए क्वालिफाइंग असेट टेक्स सब्सटेंशियल सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम टू गेट रेडी फॉर इट्स इंटेंडेड यूज. बोरिंग कॉस्ट ऑन सच असेट कैन बी कैपिटलाइज. लेट्स अंडरस्टैंड वॉट डिड आई मीन बाय दिस. सपोज आई एम सेइंग I am constructing an asset and that asset is going to take substantial period of time to get ready for its intended use. उसको पूरा use में लेकर आने के लिए, पूरा manufacture करने के लिए, construct करने के लिए हमें काफ़ी time लगने वाला है. तो ऐसी asset के ऊपर हम interest cost को capitalize कर सकते हैं. सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट डज द स्टैंडर्ड सेज अबाउट दिस क्वालिफाइंग असेट. स्टैंडर्ड ने कहा क्वालिफाइंग असेट वो असेट होती है विच टेक्स एटलीस्ट पीरियड ऑफ 12 मंथ्स टू गेट रेडी फॉर इट्स इंटेंडेड यूज. 12 महीने की अवधि जिसको लगेगी बनने के लिए वो क्या चीज बनाई जाएगी, क्वालिफाइंग असेट. सो यहां पर सब्सटेंशियल पीरियड का डेफिनेशन समझ में आया आपको, इसका मीनिंग क्या है, इट इज अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स. तो अब एक एग्जाम्पल देख लेते. मान लो मुझे एक बिल्डिंग बनानी है और ये बिल्डिंग बनाने के लिए मुझे 3 साल लगेंगे, 3 years. अब मैंने फर्स्ट ईयर में इतनी बिल्डिंग बना दी, फर्स्ट ईयर में. तो बेटा जी मैं आपसे पूछता हूं, ये बिल्डिंग बनाने के लिए आई मस्ट नीड सम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रुपीज, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल 25 लाख. अब अपने दिल से पूछो कि इस 25 लाख का सोर्स क्या है. तो 25 लाख मैंने बैंक से उठाया लोन, बैंक लोन. तो बात यह चल रही है कि इस बैंक लोन पर जो इंटरेस्ट अमाउंट है, आई कैन एड इट इन द कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड एसेट, एड इट इन कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड एसेट. यह सीधा सिंपल लॉजिक है स्टैंडर्ड का. मान लेते हैं अगले साल मैंने यहां तक बिल्डिंग बना दी, बेटा अब इसको बनाने के लिए मुझे और लगे 40 लाख, मतलब पहले के 25 लाख और अभी 40 लाख, मतलब टोटल मैंने खर्चा कर दिया 65 लाख. तो बेटा 65 लाख का इंटरेस्ट, 40 लाख का और 25 लाख का इंटरेस्ट हम क्या कर देंगे, वी आर गोइंग टू एड इट इनटू द कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड एसेट. सिमिलरली माय डियर फ्रेंड, आई मे पे इंटरेस्ट ईयर ऑल्सो. सो वॉट आई एम गोइंग टू डू इन द थर्ड ईयर, अगेन आई एम गोइंग टू ट्रांसफर द इंटरेस्ट टू द कॉस्ट ऑफ कैपिटल असेट. प्लीज अंडरस्टैंड दैट अ होम लोन और अ लोन आई हैड टेकन वॉज फॉर 15 ईयर्स. मैंने लोन लिया था 15 साल के लिए, उसमें से पहले 3 साल तक असेट का निर्माण शुरू रहा, असेट वॉज गेटिंग कंस्ट्रक्टेड
Till the time an asset gets ready for its intended use, the interest cost should be capitalized. This is the main motto of the standard. जब तक असेट रेडी नहीं हो जाती तब तक आपको असेट के ऊपर लगने वाला सारा इंटरेस्ट कॉस्ट कैपिटलाइज करना है। अब बेटा एक AS6 में आप कंफ्यूजन नहीं लेकर आओगे। AS6 क्या कहता है? डेप्रिसिएशन शुड स्टार्ट फ्रॉम द टाइम व्हेन द असेट इज पुट टू यूज। डेप्रिसिएशन शुड स्टार्ट फ्रॉम द टाइम व्हेन द असेट इज पुट टू यूज। नाउ द सेम लॉजिक इज नॉट एप्लीकेबल फॉर AS16। जैसे एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो कि मैंने एक स्टेडियम बनाया, स्टेडियम। अब बेटा स्टेडियम में मेरा पूरा कंस्ट्रक्शन का काम हो चुका है, बट सेफ्टी मेजर के लिए यहां पर एक्सरे मशीन या फिर कुछ सोफिस्टिकेटेड एंट्री पॉइंट करने हैं। इस एंट्री पॉइंट में आपके बारकोड को स्कैन कर आपको एंट्री दी जाएगी जो आपके टिकट पर होगा। तो हर व्यक्ति को एंट्री मिलने के लिए यहां पर एक स्पेशलाइज सिस्टम के थ्रू जाना है। तो मैं आपको क्या बता रहा हूं, मेरा स्टेडियम बनकर रेडी है, मगर उसके अंदर वो लगने वाले जो स्पेशल पॉइंट्स है, जो चार गेट्स है, वो चार गेट अभी तक रेडी नहीं हुए। तो अगर मैं आपसे पूछूं कैन द असेट इज पुट टू यूज, क्या ये स्टेडियम पुट टू यूज है, क्या इसको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल गया है, देन द आंसर इज नो। अभी तक मेरी असेट इज नॉट पुट टू यूज, एंड बिकॉज माई असेट इज नॉट पुट टू यूज आई कैन नॉट क्लेम डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन विल नॉट बी चार्ज क्योंकि मेरी असेट रेडी है ही नहीं अभी तक। ये AS6 कहता है। मगर यदि मैं आपसे ये पूछूं क्या मेरी असेट इज रेडी फॉर इट्स इंटेंडेड यूज, तब मेरा आंसर आता है हां, मेरी असेट सब्सटेंशियली रेडी है फॉर इट्स इंटेंडेड यूज। स्टैंडर्ड ने 16 ने क्या कहा कि पुट टू यूज नहीं देखनी है भाई। क्या आपकी असेट सब्सटेंशियली रेडी फॉर यूज हो गई है क्या? अगर आपका आंसर आता है यस, देन माय डियर फ्रेंड यू शुड कैपिटलाइज द इंटरेस्ट, कैपिटलाइज द इंटरेस्ट ओनली टू द एक्सटेंट इट इज रेडी फॉर यूज। इस सिचुएशन को समझने के लिए मैं आपके सामने और एक चीज प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा। ये देखो, यहां पर हमने कंस्ट्रक्शन शुरू किया, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी शुरू हो गई। यहां पर इट इज रेडी फॉर यूज, यहां पर इट इज पुट टू यूज। तो बेटा बोरिंग कॉस्ट कब तक कैपिटलाइज करेंगे? द आंसर इज कंस्ट्रक्शन शुरू होने से लेकर जब तक कि वो असेट रेडी फॉर यूज नहीं हो जाती तब तक ही आप बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कर सकते हो। इसके आगे सारा का सारा खर्चा इज एक्सपेंस्ड आउट। इज दैट ओके? नाउ यू विल आस्क मी सर व्हाट इज द बोरिंग कॉस्ट। अभी हम इतनी देर से पढ़ रहे हैं, नाउ यू मे आस्क मी सर व्हाट इज द बोरिंग कॉस्ट। बोरिंग कॉस्ट का डेफिनेशन काफी अच्छा है बेटा। अभी तक आपने जो बचपन में क्या पढ़ा कि बोरिंग कॉस्ट मतलब क्या, सिर्फ इंटरेस्ट। बेटा AS16 में बोरिंग कॉस्ट का मतलब सिर्फ इंटरेस्ट नहीं है। बोरिंग कॉस्ट में आपका आ सकता है इंटरेस्ट के साथ साथ, मान लो मैंने डिबेंचर इशू किए और वो डिबेंचर के ऊपर मैं लगातार इंटरेस्ट भर रहा हूं, बट जब मैं डिबेंचर का रिडम्पशन करूंगा लास्ट में तो मैं उनका रिडम्पशन करने वाला हूं एट प्रीमियम। तो जो मैं एक्स्ट्रा पैसा दूंगा लोन को, जो मैं एक्स्ट्रा पैसा दूंगा डिबेंचर को, दैट इज बोरिंग कॉस्ट। डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ डिबेंचर, हमने डिबेंचर को सस्ते दाम पर इशू किया और उस पर लगने वाला डिस्काउंट हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ट्रांसफर किया। सो डिस्काउंट का अमोर्टाइजेशन, डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ डिबेंचर,
is also a borrowing cost as per AS 16. Discount on issue of debenture is also a borrowing cost as per AS 16. थर्ड पॉइंट, यदि मैं आपसे ये कहूं कि बेटा मेरा लोन अरेंज करने के लिए, लोन अरेंज करने के लिए मुझे कुछ प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ी, ये भी क्या है? बोरिंग कॉस्ट है। ये भी क्या है? बोरिंग कॉस्ट। तो बेटा बोरिंग कॉस्ट का भ्रम तोड़ो। आपका भ्रम क्या है? आपका भ्रम यह है कि बोरिंग कॉस्ट मतलब सिर्फ इंटरेस्ट। ये गलत है। बोरिंग कॉस्ट मतलब इंटरेस्ट प्लस अदर कॉस्ट, और मैं भी आपको बताऊंगा कि व्हाट आर दोज अदर कॉस्ट। सो कैन आई राइट डाउन बोरिंग कॉस्ट इज इक्वल टू इंटरेस्ट प्लस अदर कॉस्ट? डू यू ऑल एग्री? यस। नाउ इट्स टाइम दैट वी हैव अंडरस्टूड अ मेजर पार्ट ऑफ बीसी, हाउ इट इज ट्रीटेड इन एएस 16। नाउ लेट्स मूव ऑन and understand it with the help of PowerPoint. तो देखिए बेटा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16, बोरिंग कॉस्ट। ऑब्जेक्टिव क्या है स्टैंडर्ड का? द ऑब्जेक्टिव इज टू अंडरस्टैंड वॉट इज मेंट बाय बोरिंग कॉस्ट। मैंने आपको इसके बारे में थोड़ी बहुत आइडिया दी है। मैंने कहा बोरिंग कॉस्ट मतलब सिर्फ इंटरेस्ट नहीं होता, इट इज इंटरेस्ट प्लस अदर कॉस्ट। तब ये अदर कॉस्ट क्या क्या होती है वो हम देखेंगे। अंडरस्टैंड व्हाट इज मीन बाय बोरिंग कॉस्ट, इट इज इंटरेस्ट प्लस अदर कॉस्ट। एंड व्हाट इज द क्वालिफाइंग असेट? क्वालिफाइंग असेट वो होती है विच टेक्स सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम to get ready for its intended use. और ये substantial period of time कितना है qualifying asset के लिए? It is period of 12 months. Appreciate the basis for recognizing of borrowing cost. ये अभी तक मैंने आपसे कुछ भी बात नहीं की, मैंने standard का एकदम basic brief दिया आपको। Identify the nature of specific and general borrowings and treatment related to borrowing cost. इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। And ensure when to commence capitalization, कब शुरू करना है, कब suspend करना है, कब बंद करना है, और कब borrowing cost को पूरी तरीके से बंद कर देना है। That is seize the capitalization. So we'll understand this slow and steadily. अभी हमारा target होगा कि पहले हम एक बार ये समझ ले कि बोरिंग कॉस्ट होता क्या है। ठीक है, तो आइए। मनी बोरोड बाय एन एंटरप्राइज फॉर परचेसिंग फिक्स्ड असेट, एक्वायरिंग लैंड, वर्किंग कैपिटल एंड कंस्ट्रक्टिंग बिल्डिंग। पर्पस कोई भी हो, यू मस्ट हैव बोरोड द मनी। पर्पस क्या है, उससे क्या लेना देना? आपने पैसा बोरो किया होना चाहिए। इफ यू हैव बोरोड द मनी फॉर एनी पर्पस, देन वॉट आर यू इनकरिंग इज कॉल्ड एज बोरिंग कॉस्ट। These asset take time to make them usable or sellable. That is to say, it takes substantial period of time to get ready for its intended use. Enterprise incurs cost on borrowing, that is interest and other cost. क्या ऐसा हो सकता है क्या? एक सेठ है, सेठ ने एक बिल्डिंग बनाई और बिल्डिंग बनाते वक्त सेठ ने कोई भी लोन नहीं लिया। This fellow is a loan free fellow. इसके ऊपर कोई लोन है ही नहीं। अगर लोन नहीं है तो बेटा इंटरेस्ट का मीटर चालू नहीं है, और यदि इंटरेस्ट का मीटर चालू नहीं है तो बेटा जी AS 16 भी एप्लीकेबल नहीं है। AS 16 के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि देयर शुड बी एन इंटरेस्ट कॉस्ट विच इज इनकर्ड। दैट इज द क्रक्स पॉइंट। यही चीज मैंने यहां पर लिख रखी है एप्लीकेबिलिटी में, जरा देखिए। This standard does not apply to actual cost of owner's equity or including preference share capital and imputed cost of such equity. That is to say, अगर share capital है तो share capital को borrowing नहीं माना जाएगा। Share capital को borrowing नहीं माना जाएगा। Hence,
शेयर कैपिटल के ऊपर लगने वाला अगर आप दे रहे हो कोई भी इंटरेस्ट, दिस इंटरेस्ट इज आउट ऑफ परव्यू ऑफ AS 16। तो बोरिंग कॉस्ट के लिए एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि देयर शुड बी अ बोरिंग, देयर शुड बी अ लोन, और उस लोन के ऊपर आप इंटरेस्ट भर रहे हो। स्टैंडर्ड डील्स विद अकाउंटिंग ऑफ बोरिंग कॉस्ट। सो लवली बॉयज एंड गर्ल्स, इंटरेस्ट प्लस अदर कॉस्ट इज इक्वल टू बोरिंग कॉस्ट। नाउ यू विल आस्क मी व्हाट इज अदर कॉस्ट। सो स्टैंडर्ड हैज गिवन सम आइटम्स विच आर द अदर कॉस्ट, दोज इंक्लूड कमिटमेंट चार्जेस ऑन बोरिंग, एमोरिटाइजेशन ऑफ डिस्काउंट और प्रोविजन रिलेटिंग टू बोरिंग, एमोरिटाइजेशन ऑफ एंसिलरी कॉस्ट इनकर्ड इन कनेक्शन विद अरेंजमेंट ऑफ बोरोअर। सो आई विल हाईलाइट दिस थर्ड पॉइंट, मतलब लोन प्रोसेसिंग चार्जेस। लोन को खड़ा करने के लिए आपको कुछ प्रोसेसिंग चार्जेस भरने पड़ते हैं, जिसका एक एग्जाम्पल होगा आपको स्टैम्प ड्यूटी भरने पड़ती होगी, जिसका और एक एग्जाम्पल होगा कि आपको कुछ प्रोसेसिंग लीगल एक्सपेंसेस करने पड़ते होंगे। तो वो सारी चीज़ें आर कॉल्ड एज पार्ट ऑफ अदर कॉस्ट, एंड अदर कॉस्ट आर ऑल्सो पार्ट ऑफ बोरिंग कॉस्ट। फिनेंस चार्जेस वेन द असेट एक्वायर्ड अंडर द फिनेंस लीज, एंड एक्सचेंज डिफरेंस अराइजिंग फ्रॉम फॉरेन करेंसी बोरिंग टू द एक्सटेंट दैट दे आर रिगार्डेड एज एडजस्टमेंट टू इंटरेस्ट कॉस्ट। हम ये वाला पार्ट भी देखेंगे बेटा, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम ये AS 11 के एंगल से देखेंगे। एंड एमोरिटाइजेशन मीन्स डिवाइडेशन ऑफ टोटल एंसिलरी एक्सपेंसेस इन द रेशियो ऑफ यूसेज अमाउंट। ये एमोरिटाइजेशन का मतलब डिविजन ऑफ एन एक्सपेंस इन द रेशियो ऑफ यूसेज ऑफ अमाउंट। कुल मिलाकर मुझे आपको जो बात करनी है, मैं कह रहा हूँ कि आपको दो पॉइंट अच्छे से देखने हैं, बाकी के चीज़ों को ध्यान में रखना है सिर्फ थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से, और बाकी की चीज़ों को हम और डिटेल में पढ़ पाएंगे एट फाइनल लेवल। अभी के लिए आपको ये कॉन्सेप्ट समझना है सिर्फ कि व्हाट इज अदर कॉस्ट। तो अदर कॉस्ट में एक तो ध्यान में रखना लोन प्रोसेसिंग चार्जेस आएंगे, मतलब आएंगे, और साथ ही साथ कोई एक्सचेंज डिफरेंस इन केस ऑफ एक्सचेंज ऑफ असेट विल ऑल्सो बी पार्ट ऑफ बोरिंग कॉस्ट। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये फॉर्मेट लिखकर ये डेफिनेशन भी लिख ले।
So have you done writing till this point? Let's take a break for some while and then we'll begin again.